जनता पार्टी सको भारतीय सभापति सरदार श्री जेपी नड्डा महोदय आछे आमरा मंचे पेयेछि आमादेर राज्ये सम्मानित मुख्यमंत्री प्रोफेसर डॉक्टर मानिक शाह आमरा मंचे पेयेछि मातृसुजनेर आमादेर राजनैतिक कोर्डिनेटर सम्मानित श्री सम्पिक पटना महोदय आछे आमरा सकलके अनुरोध करब मंचे आसन ग्रहण करार जन्य एवं आमादेर आजके जिनि प्रधान अतिथि सम्मानित सभापति श्री जेपी नड्डा महोदय आछे प्रधान अतिथि राज्य मुख्यमंत्री कार्यक्रमे सभापति जेपी नड्डा महोदय मुख्यमंत्री मानिक शाह महोदय कोऑर्डिनेटर संबित पात्रा महोदय उनादेरके बरण करे निच्छेन आमादेर महिला मोर्चार प्रतिनिधिरा। हम्पीनगर विधानसभा निर्वाचन केंद्रे मनोनीत प्रार्थी पातालकन्या जमातिया ऐतिह्य दिए बरण करे निच्छेन आमादेर आजकेर प्रधान अतिथिके। এই এলাকার আদরণীয় বিধায়ক রঞ্জিত দাস মহোদয় এলাকার পক্ষ থেকে উপহার তুলে দিচ্ছেন, স্মারক তুলে দিচ্ছেন আজকের এই অনুষ্ঠানের প্রধান অতিথি জেপি নড্ডার হাতে। मैं अभिषेक जी हमारे जिले के अध्यक्ष हैं और प्रत्याशी उनसे निवेदन करूंगा आदरणीय अध्यक्ष जी का स्वागत करें और अपने दो शब्द रखें। नमस्कार। वंदे मातरम, भारत माता की जय। आज की निर्वाचनी जनसभा प्रथम स्वागत जाना सर्वभारतीय बीजेपी सभापति माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी के स्वागत जानाच्छि। त्रिपुरा राज्य माननीय मुख्यमंत्री प्रोफेसर डॉक्टर मानिक शाह जी के स्वागत जानाच्छि। नॉर्थ ईस्टर कोऑर्डिनेटर सम्बिक पात्रा जी के स्वागत जानाच्छि। आमादेर इलेक्शन प्रभारी माननीय महेंद्र सिंह जी के एवं मंचे उपस्थित तीन जन प्रत्याशी ओमपी केंद्र থেকে আমাদের পাতালকন্যা দিদি উপস্থিত আছেন। অমরপুর কেন্দ্রের ক্যান্ডিডেট প্রত্যাশী আমাদের রঞ্জিত দাস মহোদয় উপস্থিত আছেন। করব কেন্দ্রের প্রত্যাশী মাননীয় অসীম ত্রিপুরা মহোদয় উপস্থিত আছেন। বরিষ্ঠ বিজেপি নেতৃত্ব মাতারবাড়ি কেন্দ্রের মাননীয় বিপ্লব কুমার ঘোষ মহোদয় उपस्थित। गोमती जिलार प्रभारी प्रदेश कमिटी सेक्रेटरी माननीय रतन घोष महोदय तत्संगे जरा विभिन्न मंडल थेके मंडल सभापति एमडीसी समस्त जनप्रतिनिधि जरा एसेछेन पृष्ठा प्रमुख थेके बूथ सभापति समस्त स्तर कार्यकर्ताओं अंतरे अंतस्थल थेके प्रणाम एवं कृतज्ञता ज्ञापन करछि। आजकेर माता मंडल चंडीर पीठस्थान जनसभा ऐतिहासिक जनसभा हजार हजार लोक जनसमर्थन ये प्रमाण कर भारतीय जनता पार्टी सरकार प्रतिष्ठा हवा मात्र समय अपेक्षा। आगामी 16 तारीखे हमारे निर्वाचन होबे। निर्वाचने भारतीय जनता पार्टी प्रत्येक प्रार्थी विपुल भोटे जयी होबे। जो जनसम्पर्के जा मानुषेर उच्छ्वास उद्दीपना देखे मन हे
যে ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার যে কাজ করেছে তার রিফ্লেকশন সাধারণ মানুষের মধ্যে দেখা যাচ্ছে, তাতে কোনো সন্দেহ নেই। প্রতিটি সিট আমরা বিপুল ভোটে জিতব। আমার একটাই আবেদন থাকবে আজকের এই নির্বাচনী সভা থেকে, আমাদের কাছে সময় কম, প্রত্যাশীরা প্রত্যেকটা বাড়িতে যেতে পারবে না। এখানে যারা এসেছেন প্রত্যেকে আপনারা ক্যান্ডিডেট, ক্যান্ডিডেটের পক্ষে হয়ে প্রতিটা বাড়ি বাড়ি যাবেন, প্রচার করবেন। ভারতীয় জনতা পার্টির বিভিন্ন কার্যকলাপ বিগত পাঁচ বছর যে সমস্ত কাজ কর্মগুলো করেছে সেগুলো আপনারা বলবেন, এবং নীতিহীন জোট যে জোট হয়েছে, যে অশুভ জোট, তার বিরুদ্ধে আপনারা বলবেন। আমরা জানি যে থানসার কথা বলেছে, থানসার কথা বলে জনজাতি অংশের মানুষকে বিভ্রান্ত করার চেষ্টা করছে। আজকে আমি যে বিধানসভা থেকে আমার বাড়ি, সেই বিধানসভা এসসিসি, সেই বিধানসভা থেকে ত্রিপ্রামতার কেন্দ্রে রয়েছে ক্ষীরমোহন দাস, তাহলে থানসার কথা বলে, জনজাতিদের কথা বলে এখন বিভিন্ন সিটে কি করে আপনারা থানসার বাইরে কথা বলছেন? আপনারা বিচারিতা, আপনারা জনজাতির শত্রু, জনজাতির উন্নয়ন চান না, এই নির্বাচন তা প্রমাণ করেছে। তাই ত্রিপুরা মথা এবং অশুভ জোটকে একটি ভোটও দেবেন না। ভারতীয় জনতা পার্টির প্রত্যেকটা ক্যান্ডিডেটকে পদ্ম চিহ্নে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবেন, এই আশা রেখে আমার সংক্ষিপ্ত আলোচনা এখানে রাখছি। জয় হিন্দ, বন্দে মাতরম, ভারত মাতা কি জয়, বহুদিন জেলা, জিন্দাবাদ। ধন্যবাদ আমাদের বালিকাদের মাননীয় প্রার্থী অভিষেক দেবরায় মহোদয়। আমরা ভাষণ শুনবো আমাদের এই রাজ্যের সম্মানিত মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহার কাছ থেকে। তার আগে আমাদের এই হচ্ছে নির্বাচনী সমাবেশে যিনি আজকে প্রধান অতিথির আসন অলংকৃত করেছেন, সর্বভারতীয় সভাপতি ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষে, ওনার জন্য সবাই একসঙ্গে বলে উঠুন, ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, যে বিনাকা তোমায় জানায় স্বাগত, যে বিনাকা তোমায় জানায় স্বাগত, যে বিনাকা তোমায় জানায় স্বাগত। সবাইকে নমস্কার। আজকের যে এখানে অমরপুরে আসন্ন বিধানসভা যে নির্বাচন, সেই নির্বাচনকে সামনে রেখে এখানে যে আজ বিশাল জনসমাবেশ, সেই জনসমাবেশে উপস্থিত আছেন আমাদের আদরণীয় সম্মানীয় সর্বভারতীয় ভারতীয় জনতা পার্টির সভাপতি শ্রী জে পি নাড্ডাজি, উপস্থিত আছেন আমাদের নর্থ ইস্টের কোঅর্ডিনেটর এবং ভারতীয় জনতা পার্টির ন্যাশনাল স্পোক্স পার্সন শ্রী ডক্টর সম্বিত পাত্রাজি, উপস্থিত আছেন আমাদের স্টেট ইলেকশন ইনচার্জ ডক্টর মহেন্দ্র সিংজি, এখানে উপস্থিত আছেন মাথাবাড়ি কেন্দ্রের মাননীয় এমএলএ শ্রী বিপ্লব ঘোষ মহোদয়, উপস্থিত এই অমরপুর কেন্দ্রের আপনাদের সবার প্রিয় এমএলএ শ্রী রঞ্জিত দাস মহোদয়, উপস্থিত আছেন এইবার মাথাবাড়ির থেকে ভারতীয় জনতা পার্টির তরফ থেকে যাকে মনোনীত করা হয়েছে এই ইলেকশন লড়ার জন্য, এবং এই ডিস্ট্রিক্টের মাননীয় সভাপতি শ্রী অভিষেক দেবরায়, উপস্থিত করবুক থেকে মনোনীত প্রার্থী ভারতীয় জনতা পার্টির শ্রী অসীম ত্রিপুরা, এবং অম্বিনগর থেকে আমাদের সবার লড়াকু নেত্রী, আমাদের ক্যান্ডিডেট যাকে করা হয়েছে ভারতীয় জনতা পার্টির তরফ থেকে শ্রী প্রতাল কন্যা জমাতিয়াজি, প্রাক্তন মন্ত্রী এবং প্রেসিডেন্ট ত্রিপুরা প্রদেশ কিষাণ মোর্চার শ্রী জহর শাহ মহোদয়, এবং এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের সেক্রেটারি ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপি শ্রী রতন ঘোষ মহোদয় এবং অন্যান্য যারা নেতৃবৃন্দরা আছেন, এবং তাছাড়া আমার সামনে মিডিয়া বন্ধুরা আছেন, তাছাড়া সমস্ত মা ও বোনেরা আছেন, সমস্ত যারা এখানে উপস্থিত আছেন বিভিন্ন প্রান্ত থেকে এখানে আসা সমস্ত সুধী নাগরিক বৃন্দকে আমি হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। বন্ধুগণ, একটু আগে আমাদের অভিষেক বাবু বলেছেন শুধু সময়ের অপেক্ষা, 16 তারিখ ইলেকশন, 2 তারিখ আমাদের রেজাল্ট বেরোবে, ফেব্রুয়ারি আপনারা দেখবেন, মার্চের 2 তারিখ আমাদের রেজাল্ট বেরোবে, খালি অপেক্ষা, খালি চারিদিকে একটা সুনামি ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষে মানুষ আমাদের সাই দেবে, এটা নিশ্চিত। আমি প্রতি ঘরে ঘরে যাই, ভোট ভিক্ষার জন্য আমি যাচ্ছি, যেখানে আমি যাই
মানুষের চেহারা দেখতে বুঝে দেয় সমস্ত আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির উপর মানুষের কতটুকু আস্থা। আপনারা দেখেছেন আমাদের সাথে আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি জে পি নাড্ডা জি এখানে উপস্থিত আছেন। করোনার সময় উনার যে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির মার্গদর্শনে উনি যেভাবে আমাদের সুচারুভাবে আমাদের পরিচালিত করেছে, যখন কোন পলিটিক্যাল পার্টি এই কোভিড মোকাবেলার জন্য রাস্তায় ঘরে ঘরের বাইরে কাউকে দেখা যায়নি, উনার মার্গদর্শনে আমরা সবাই আপনাদের ঘরে ঘরে পৌঁছে গেছি এবং আমরা এই করোনা মহামারীর থেকে আমরা নিস্তার পেয়েছি। আমরা দেখেছি প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি বলেছিলেন যে আমাদের এই দেশের মধ্যে আমরা ভ্যাকসিন আমরা তৈরি করব এবং দুটো ভ্যাকসিন তৈরি করেছে এখানে আমরা যারা উপস্থিত আছি। আজকে উনার যে বিনা পয়সায় যে ভ্যাকসিন আমাদের দিয়েছে তার জন্য আজকে আমরা সবাই বেঁচে আছি। আমি এর জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে আমি ধন্যবাদ দেব এবং যেভাবে আমাদের কার্যকর্তারা মানুষের কাছে পৌঁছে গেছেন, যে দিশা আমাদের আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি নাড্ডাজি আমাদের দেখিয়েছেন, আমরা এই পার্টির সমস্ত কার্যকর্তারা মানুষের পাশে পাশে দুর্দিনের সময় উপস্থিত ছিল। আমরা দেখেছি আমাদের পার্টি সব সময় সেবাই সংগঠনের পার্টি, মানুষতে যে কেন্দ্রের যেসব বেনিফিশিয়ারি স্কিম আমাদের ত্রিপুরা সরকারের যেসব বেনিফিশিয়ারি স্কিম সবগুলো নিয়ে আমরা সমস্ত মানুষের কাছে প্রতি ঘরে সুশাসন সেই যে অভিযান আমরা তিন মাসের জন্য চালিয়েছিলাম, তারপর সেটাকে আরো আমরা 25শে ডিসেম্বর অব্দি আমরা করেছিলাম এক প্রতি ঘরে সুশাসন। আমরা মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির জন্মদিনে শুরু করেছিলাম এবং সেটা আরেক প্রধানমন্ত্রী ওনার জন্মদিনে আমাদের অটল বিহারী বাজপেয়ীজি 25শে ডিসেম্বর ওই দিনে আমরা সমাপন করি। আমাদের ভগবান প্রদত্ত আমাদের এই পার্টি এতদিন ধরে আমরা সিপিএম কে দেখেছি যারা নাস্তিকে বিশ্বাস করে, আমাদের পার্টি আসার পর ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরাতে নাস্তিক যে পরিবেশ সেটা এখানে সৃষ্টি করেছে। আপনারা দেখেছেন আমাদের এই সরকার চায় মানুষকে নিয়ে চলার, এর জন্য একটা পোর্টাল আমরা বের করেছিলাম, সেই পোর্টালের নাম হচ্ছে আমার সরকার। অর্থাৎ এই পোর্টালে দিয়ে কি হবে, আপনার কোথাও কোনো সমস্যা হচ্ছে প্রান্তিক এরিয়াতে গ্রামে গঞ্জে যেখানে সমস্যা হবে সেখানে ফটো করে আপনি যদি আপলোড করেন নির্দিষ্ট সময়ে সেটার প্রতিকার করা হবে। চারটা ভাগ আমরা করেছি, যদি গ্রাম স্তরে সেটা না হয় সেটা সাব ডিভিশনাল লেভেলে হবে, সাব ডিভিশনাল লেভেলে যদি না হয় ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে হবে, ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে না হলে সেটা মুখ্যমন্ত্রী এবং চিফ সেক্রেটারির লেভেলে হবে। অর্থাৎ আমরা চাই মানুষকে নিয়ে আমরা সবসময় চলি। আমরা আজকে অত্যন্ত আমরা গর্বিত যে আমাদের যে গার্জিয়ান, গার্জিয়ান ছাড়া কোনোদিন কিছু হয় না এবং আমাদের এক একজন গার্জিয়ান, আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী আমাদের গার্জিয়ান, আমাদের অমিত শাহজি আমাদের গার্জিয়ান, আমাদের জে পি নাড্ডাজি আমাদের গার্জিয়ান, এই রকমের গার্জিয়ানের আমরা ভরা প্রচুর গার্জিয়ান ভারতীয় জনতা পার্টি, তাদের মার্গদর্শনে আমাদের এই পার্টি চলে। আপনারা দেখেছেন এর মধ্যে কমিউনিস্ট পার্টি এবং কংগ্রেস একটা অশুভ জোট করেছে, একটা আনহোলি একটা জোট করেছে। আমি এই কংগ্রেসীদের আমি বলবো আপনারা আপনাদের বাড়িতে যাদের বাড়িতে আপনারা যাবেন কি নিয়ে যাবেন, যারা আপনাদের খুন করেছে, যাদের কংগ্রেসের বিরোধী দলের লোকদের খুন করেছে, ধর্ষণ করেছে, অগ্নিসংযোগ করেছে, ওদের কাছে গিয়ে আপনারা কি বলবেন? তাই আমি নিশ্চিত যে কংগ্রেসের যে ভোট কংগ্রেসীদের দেবে না। আমি এখন দেখছি কংগ্রেসের যারা এবার 13টা জায়গায় ওরা দাঁড় করিয়েছে, এক একজন ক্যান্ডিডেট এবং কমিউনিস্ট পার্টির যে পার্টি আছে সেখানে গিয়ে বসে থাকে, কারণ ওদের লোকবল নেই। এর জন্য আমি বলবো যে বন্ধুগণ, এরা কংগ্রেস কংগ্রেসের সিম্বল নিয়েছে কিন্তু আসলে ওরা সিপিএম এর, সিপিএম এর সিম্বল নিয়ে ওরা লড়ছে। আমি এখানে সবার কাছে বলছি আপনারা কি সিপিএম কে ভোট দেবেন? 35 বছর যারা আমাদের উপর অত্যাচার করেছে তাদের সাথে হাত মিলিয়েছে, এতদিন ধরে আমরা দেখেছি যে ত্রিপুরাতে ওদের দোস্তি আর এখানে কুস্তি, আর দিল্লিতে গিয়ে ওদের কুস্তি ছিল সেই জায়গায়, আজকে এখানে কিন্তু চলে এসছে এদের কুস্তির সেই যে দোস্তির যে বিষয় সেটা কিন্তু এখানে সার্ফেসে চলে এসছে। বন্ধুগণ এখানে যারা উপস্থিত আছেন আমি বেশি কথা বলবো না, যার জন্য আপনারা এখানে এসেছেন আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি জে পি নাড্ডাজিকে শুনবেন, কিন্তু আগামী দিন এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা বানানোর জন্য আমরা যে চিন্তা ভাবনা করেছি সেটা একমাত্র তবেই সম্ভব
যখন আপনাদের আঙ্গুল আঙ্গুল এই আপনার 16 তারিখ যখন আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষে ভোট দেবেন তবেই সেটা সম্ভব হবে এবং 2 তারিখ আমাদের নিশ্চিত যে আমরা আবার 2 তারিখ মার্চ আমরা আসছি এবং ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার এখানে পুনঃ প্রতিষ্ঠিত হবে সবাইকে অসংখ্য ধন্যবাদ নমস্কার বন্দে মাতরম ভারত মাতা কি জয় সবাই মিলে একসাথে মালিক শাহ জিন্দাবাদ মালিক শাহ জিন্দাবাদ ভারত মাতা কি ভারত মাতা কি বিজেপি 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 আমরা এখন দয়া আমরা আমন্ত্রণ জানাবো যার জন্য আমরা অধীর আগ্রহ অপেক্ষা করছি ভারতীয় জনতা পার্টি সর্বভারতীয় সভাপতি জেপি নাড্ডা জিকে আমরা এখন ডায়েজে আমন্ত্রণ জানাবো আমরা সবাই মিলে একসাথে জেপি নাড্ডা জি স্বাগত জেপি নাড্ডা জি স্বাগত জেপি নাড্ডা জি স্বাগত ত্রিপুরা সুন্দরী পূর্ণ অমিতাভ চট্টোপাধ্যায় জি স্বাগত बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की। आज के इस जनसभा में मंच पर उपस्थित हमारे त्रिपुरा प्रदेश के मुख्यमंत्री सम्मानीय श्री मानिक शाह जी हमारे यहां के कारबुक के प्रत्याशी श्री अश्विन त्रिपुरा जी आगे आ जाए थे हमारे प्रत्याशी सुश्री पाताल कन्या जमातिया जी धन आगे आ जाए श्री रंजीत दास जी प्रत्याशी एवं वर्तमान में विधायक श्री अभिषेक देवराय जी जो प्रत्याशी हैं हमारे नॉर्थ ईस्ट के कोऑर्डिनेटर और राष्ट्रीय प्रवक्ता श्री संबित पात्रा जी हमारे प्रभारी महेंद्र सिंह जी जो उत्तर प्रदेश में पूर्व में मंत्री रहे हैं हमारे विप्लव घोष जी निवर्तमान विधायक मातावारी हमारे श्री जवाहर शाह जी प्रदेश अध्यक्ष किसान मोर्चा और वरिष्ठ नेता और यहां इतनी बड़ी संख्या में एकत्र आए हमारे अमरपुर और अन्य क्षेत्रों के गोमती जिला के सभी देवी और सज्जनों और मीडिया के मेरे साथी प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के मेरे साथी मेरा आज ये सौभाग्य है कि भारतीय जनता पार्टी की ओर से इस विजय संकल्प रैली के माध्यम से हमारे चुनाव प्रचार का प्रारंभ करने का सौभाग्य मुझे मिला है और आप सब लोगों ने जो इतनी बड़ी संख्या में आए हैं वह स्पष्ट संदेश देते हैं कि त्रिपुरा की जनता ने तय कर लिया है एक बार फिर भाजपा भाजपा भाजपा। मित्रों मैं जब यहां पर आया हूं तो मंगल चंडी मंदिर को प्रणाम करता हूं। यह पुरातन मंदिर जो 15वीं शताब्दी में हमारे राजा अमर मानकीय देव वर्मन जी ने बनाया था ऐसे पूज्य मंदिर को मंगल चंडी मंदिर को मैं प्रणाम करता हूं और उसे आशीर्वाद लेकर के अपनी बात को प्रारंभ करता हूं। मैं जब त्रिपुरा में आया हूं तो आज ये मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं नमन करता हुआ त्रिपुरा सुंदरी मंदिर और माता को त्रिपुरा सुंदरी माता को जो 51 हमारी शक्तिपीठ में से एक है ऐसी पवित्र माता को नमन करते हुए अपनी बात को प्रारंभ करता हूं। मुझे खुशी है
कि अभी अभी पद्मश्री का अवार्ड हमारे श्री नरेंद्र चंद्र देव वर्मा जी को दिया गया और श्री विक्रम बहादुर जमातिया जी को दिया गया। त्रिपुरा की जनता की ओर से उनको मैं बधाई भी देता हूं, उनके परिवार के लोगों को बधाई देता हूं और उनके द्वारा सामाजिक दृष्टि से जो कार्य किया गया, जो त्रिपुरा के लिए कार्य किया गया, उसके लिए भी मैं बधाई देता हूं और भारत सरकार को, प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देता हूं जिन्होंने इन विभूतियों को पद्मश्री से नवाजा और इनको जो स्थान प्रदान किया है उसके लिए भी मैं बधाई देता हूं। आज मुझे खुशी है कि जब हम 5 साल सरकार में रहने के पश्चात आपके बीच में आते हैं तो हम गौरव से कह सकते हैं जिस बात को प्रधानमंत्री जी ने 5 साल पहले कहा था कि अगर भारत के दूसरे हिस्से विकास कर सकते हैं तो त्रिपुरा क्यों विकास नहीं कर सकता है। प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि अगर विकास की एक लंबी छलांग देश लगा सकता है तो उसमें त्रिपुरा पीछे कैसे रह सकता है, त्रिपुरा को भी आगे आना पड़ेगा और त्रिपुरा ने 5 साल में अपने आप में साबित किया है। विप्लव देव ने और माणिक शाह जी ने यह साबित किया है कि आज ये त्रिपुरा पुराना त्रिपुरा नहीं है, ये नया आकांक्षाओं के साथ खड़ा त्रिपुरा है। मित्रों, ये डबल इंजन की सरकार ने आज त्रिपुरा की तकदीर और तस्वीर को बदल डाला है। आज बदला हुआ त्रिपुरा है। आज केंद्र की तरफ से अभी माणिक शाह जी कह रहे थे, मैं बंगाली में सुन रहा था, उन्होंने उनकी भाषा में वो कह रहे थे कि प्रधानमंत्री जी हमारे गार्जियन है। सही कहा है उन्होंने, प्रधानमंत्री जी गार्जियन भी है और उनको नॉर्थ ईस्ट की त्रिपुरा की विशेष चिंता है और इसलिए उन्होंने विशेष रूप से इसको आशीर्वाद दिया। आज जो आप लोगों का सपोर्ट मिल रहा है इस विजय संकल्प रैली के माध्यम से वह स्पष्ट संदेश दे रहा है कि त्रिपुरा भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में आगे बढ़ चला है। अब रुकने वाला नहीं है, बढ़ता ही रहेगा, आगे ही बढ़ेगा। इसके लिए मैं विशेष रूप से आपको धन्यवाद देना चाहता हूं। अभी दो दिन नहीं, हमारे 1 तारीख को हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने आपके सामने देश को बजट, उसको हम लोगों के सामने रखा। हमें खुशी है कि यह अमृतकाल का पहला बजट है, ये आकांक्षाओं से भरा हुआ बजट है, ये भारत को की नींव को मजबूती प्रदान करने वाला बजट है, ये आम आदमी की चिंता करने वाला बजट है, ये महिलाओं को शक्ति देने वाला बजट है, ये युवाओं की आकांक्षाओं को उड़ान देने की ताकत रखने वाला बजट है और यह विकसित भारत की ओर ले जाने वाला बजट है। इसलिए यह बजट त्रिपुरा के लिए भी आकांक्षाओं से भरा हुआ है, यह मैं जरूर कहना चाहता हूं। आज मुझे खुशी है कि इस बजट में 79,000 करोड़ रुपए सिर्फ प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत रखे गए हैं। यह छोटी घटना नहीं है। 79,000 करोड़ रुपए का मतलब है कि आम गरीब व्यक्ति अब कच्चे मकान में नहीं रहेगा, उसको पक्के मकान में रहने की व्यवस्था की गई है। अगर हम देखें तो लगभग 15,000 करोड़ रुपए जनजातीय समूहों के लिए खर्च होने वाला है। 15,000 करोड़ रुपए हमारे कमजोर जनजाति भाइयों के लिए खर्च होने वाला है। अगर हम देखें आदिवासी बच्चों के पढ़ाई के लिए 38,000
800 टीचरों की नियुक्ति की व्यवस्था है। किसी ने सुध नहीं ली कि हमारा आदिवासी गरीब बच्चा कैसे पढ़ेगा, कैसे उसकी व्यवस्था की जाएगी। लेकिन इस बजट में सिर्फ आदिवासी बच्चों की पढ़ाई के लिए 38,800 टीचर बहाल किए जाएंगे, इसकी व्यवस्था की गई। महिलाओं के सम्मान की मैं बात कर रहा था, ये महिला सम्मान बजट पत्र, इसके माध्यम से महिलाओं का सशक्तिकरण करने का भी प्रयास होगा। डिजिटल लाइब्रेरी के माध्यम से युवाओं को पढ़ने का अवसर मिलेगा और फिजिकल लाइब्रेरी के माध्यम से पंचायत स्तर तक और म्यूनिसिपैलिटी स्तर तक भी व्यवस्था की जाएगी, ताकि कोई बच्चा जिसकी आकांक्षा पढ़ने की रही है उसको हम उड़ान दे सके, उसको हम आगे बढ़ा सके, इस तरीके की व्यवस्था की गई है। हमारे किसान भाइयों के लिए एग्रीकल्चरल क्रेडिट कार्ड के की सब को भी मात्रा बढ़ा दी गई है, 18 लाख करोड़ से बढ़ा करके 20 लाख करोड़ कर दिया गया है, 11% का बढ़ोतरी की गई है, यह भी हमको ध्यान रखना चाहिए। आप याद कीजिए, आज से 9 साल पहले भारत कैसा था? घुटनों पर टेकने वाला भारत था, फैसला नहीं लेने वाला भारत था, पॉलिसी पैरालिसिस से गुजर रहा था, भ्रष्टाचारी देशों में से इसका नाम शामिल था, आए दिन भ्रष्टाचार हुआ करते थे। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में पिछले 9 साल में भारत आकांक्षाओं का भारत बन गया, छलांग लगाने वाला भारत बन गया, विकास की नई झड़ी लगाने वाला भारत बन गया और भारत दुनिया में अपने आप को स्थापित करता हुआ मजबूत राष्ट्र के रूप में खड़ा दिखता भारत दिख गया, ये हमको समझना चाहिए। और इसीलिए मोदी जी के नेतृत्व में प्रोएक्टिव, प्रो रिस्पॉन्सिव और प्रो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का काम भारत सरकार ने किया है। मैं यहां देख रहा हूं आप लोग बैठे, अभी तक अमेरिका में कोरोना का टीकाकरण सिर्फ 76% हुआ है, यूरोप में कोरोना का टीकाकरण सिर्फ 67% हुआ है, लेकिन यहां आप सब लोग बिना मास्क के बैठे हैं और नजदीक नजदीक बैठे हैं और बिना मास्क के बैठे हैं। इसलिए बैठे हैं क्योंकि 130 करोड़ के देश को 220 करोड़ डबल डोज लगा करके प्रधानमंत्री मोदी जी ने सुरक्षा कवच आपको दिया। ये प्रोएक्टिव सरकार, ये वो सरकार जो 9 महीने में एक नहीं दो दो भारत में बनी हुई वैक्सीन तैयार करती है और एक एक भारतीयों को 100% वैक्सीनेशन करने का काम दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीनेशन प्रोग्राम टीकाकरण प्रोग्राम किया गया। जब हम प्रोएक्टिव सरकार बोलते हैं तो यूक्रेन में लड़ाई हुई, युद्ध हुआ, हमारे 32,000 बच्चे पढ़ने के लिए गए हुए थे, 32,000, कोई देश ने यह पहल नहीं की कि अपने बच्चों को वापस लाया जाए, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक तरफ पुतिन से बात की, एक समय में जेलेंस्की से बात की, युद्ध को रुकवाया और 32,000 बच्चों को सुरक्षित भारत पहुंचाया, इस तरीके की व्यवस्था की। इसलिए मित्रों आज ये प्रोएक्टिव सरकार है, प्रो लोगों के प्रति समर्पित सरकार है और मुझे खुशी है, एक समय में प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी कहते थे कि मैं 1 रुपया भेजता हूं और 85 पैसे पता नहीं किस हाथ में पंजे में फंस जाते, पता नहीं कहां चले जाते। आज प्रधानमंत्री मोदी जी ने 300 से ज्यादा स्कीमों का पैसा भारत के खजाने से सीधे आपके खाते में डालने का काम किया है, 300 से ज्यादा स्कीमों का। और आपको जानकर के आश्चर्य होगा कि 25 लाख करोड़ रुपए आपके खाते में ट्रांसफर हो चुका है, 25 लाख करोड़। यह बदलता भारत, यह बढ़ता भारत। आज मैं यहां पर आया हूं
आप लोगों को अंग्रेजों का जमाना याद होगा, 200 साल हमारे ऊपर राज किया। लेकिन आपको जानकर आज खुशी होगी कि मोदी जी के नेतृत्व में जो भारत 10वें नंबर की अर्थव्यवस्था थी, वह अब ब्रिटानिया को, ब्रिटिश को, अंग्रेजों को पछाड़ कर 5वें नंबर की अर्थव्यवस्था बन गई है। यह भी हमको याद रखना चाहिए। ऑटोमोबाइल की इंडस्ट्री में भारत 3रे नंबर पर खड़ा है, जापान को पछाड़ करके भारत ऑटोमोबाइल में खड़ा है। आपने सुना होगा, अगर गाड़ियों की बात होती थी तो जापानी गाड़ी की बात होती थी, डैटसन टोयोटा की बात होती थी। आज भारत में गाड़ियां बनने में जापान को पछाड़ करके हम 3रे नंबर पर खड़े हुए हैं, और हमारे आगे चाइना और अमेरिका है, बाकी उसके बाद भारत खड़ा। अगर मैं बात करूं स्टील में, इस्पात में, तो भारत 4थे नंबर से छलांग लगा करके 2रे नंबर पर खड़ा हो गया। अगर हम बात करें दवाइयों में, तो गरीब की फार्मेसी भारत बन गई है दुनिया के लिए सबसे कारगर दवाई और सबसे सस्ती दवाई भारत दुनिया को दे रहा है। यह परिस्थिति आकर के खड़ी हुई है। इसलिए मित्रों, विकास की दृष्टि से एक नया आयाम लिखने का काम हुआ है। हमारे गांव के लोग यहां बैठे हैं, मैं आ जा रहा था, मैं देख रहा था कि गांव कितने दूर दराज के इलाके में है। लेकिन आपको जानकर खुशी होगी कि 2014 में प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क 3,81,000 किलोमीटर था, और आज प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में 7,00,000 किलोमीटर ग्रामीण सड़क बन गई है। और आपके त्रिपुरा में पिछले 5 साल में 4,700 किलोमीटर की सड़क बन गई। ये बदलता भारत, ये बदलता देश, इसको भी हमको समझने की आवश्यकता है। मैं यहां यह भी बताना चाहूंगा कि हमारे ट्राइबल भाइयों के लिए विकास की नई योजनाएं बनाई गई। 36,000 गांव जो ट्राइबल से भर बहुतायत में है, उनके विकास के लिए प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना का योजना बना गई। 400 एकलव्य विद्यालय बनाए, 400 एकलव्य विद्यालय, ताकि हमारे जनजातीय क्षेत्र के बच्चों की पढ़ाई की व्यवस्था हो सके। उसी तरीके से 3,000 से ज्यादा वंदन केंद्र के माध्यम से नए लाइवलीहुड, उनके जीवन के यापन की व्यवस्था की जा रही है। और सबसे बड़ी बात जनजातियों के लिए गौरव का विषय है कि आज भारत के प्रथम नागरिक के रूप में महिला राष्ट्रपति महामहिम द्रौपदी मुर्मू आज भारत की राष्ट्रपति के रूप में विराजमान है। 70 साल में कभी किसी ने आदिवासी की चिंता नहीं की। आज मुझे खुशी है कि लगभग 8 मंत्री केंद्र में जनजातीय हैं। मुझे खुशी है कि हमारे मुख्यमंत्री जनजातीय रहे। मुझे खुशी है कि 5 स्टेट हमारे एनडीए के उसमें विभिन्न पदों पर हमारे जनजातीय मंत्री। और अगर हम ट्राइबल कम्युनिटी की बात करें तो बजट को जनजातीय क्षेत्र में 4 गुना बढ़ा दिया गया है, 4 गुना बढ़ा दिया गया है। मुझे खुशी है कि आपके यहां का स्कॉलरशिप बच्चों के लिए डबल कर दिया गया है, दुगना कर दिया गया है। मित्रों, ये इसका फायदा आपके बच्चों को मिलने वाला है, और आपके माध्यम से, उनके बच्चों के माध्यम से भविष्य उज्जवल होने वाला है। यानी प्रधानमंत्री मोदी जी ने आज की चिंता नहीं की है, आज के साथ साथ आने वाले भविष्य की भी चिंता की है। इस बात को भी हमको याद रखना है। मित्रों, आज बदलता भारत है, बदलता त्रिपुरा है। जब मैं ये कहता हूं तो आप बताइए, बहने मेरे को बताएंगे आपको गैस का कनेक्शन मिला है कि नहीं मिला है, मिला है कि नहीं मिला है? बहने बताइए, गैस का कनेक्शन मिला है कि नहीं मिला है? लगभग 11 करोड़ गैस का कनेक्शन दिया गया है। त्रिपुरा में 2,70,000 गैस का कनेक्शन दिया गया है, और अमरपुर में 7,723 गैस का कनेक्शन दिया गया है। अब मैं गांव से आता हूं, मैं पहाड़ी इलाके से आता हूं, मैं बताना चाहूंगा। आपको याद होगा कि नहीं होगा, लेकिन मुझे याद है, हमारी माताएं बहने सुबह 5 बजे उठती थी, जंगलों में जाती थी, लकड़ी काट के लाती थी,
फिर लकड़ी से चूल्हा जलाती थी, 200 सिगरेट के बराबर का धुआं अपने फेफड़ों में लेती थी, फूंक फूंक करके लकड़ी का चूल्हा जलाया जाता था। मैं सही बोल रहा हूं कि गलत बोल रहा हूं? सही बोल रहा हूं? होता था कि नहीं होता था? आजकल बहने टक से लाइटर जलाती हैं, 5 मिनट में चाय, आधे घंटे में भोजन, पति देव को खुश कर देती है और परिवार को आगे बढ़ाती है। फर्क पड़ा है कि नहीं पड़ा है? उसी तरीके से प्रधानमंत्री आवास योजना में, मैं प्रधानमंत्री आवास योजना की चर्चा कर रहा था मारिसा से जी से कर रहा था, मैं 1993 में पहली बार विधायक बना था तो मेरे को मेरा ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर आके बोलता था कि इंदिरा आवास योजना में 2 पंचायतों में 1 घर मिला है इंदिरा आवास योजना में, बताइए किसको देना है? और मैं तकलीफ में पड़ जाता था कि इतने लोगों को देने की आवश्यकता है, 1 घर को मैं कैसे दूंगा, किस गरीब को दूंगा, कैसे बांटूंगा? आज मुझे खुशी है कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं जिन्होंने कहा है कोई गरीब कच्चे मकान में नहीं सोएगा, पक्के मकान में व्यवस्था की जाएगी और 3.7 करोड़ मकान बन चुके हैं और 79,000 करोड़ रुपए इस साल के बजट में डाला गया है। और आपको जानकर खुशी होगी कि मानिक शाह के नेतृत्व में 3,80,000 घर त्रिपुरा में बन चुके हैं और अमरपुर में 4,934 घर बन चुके हैं, पक्के मकान। ये परिवर्तन है। प्रधानमंत्री जल जीवन मिशन में हमारे 10 करोड़ घरों तक पानी पहुंचाने की व्यवस्था की जा रही है जिसमें से 4,25,000 लोगों तक यहां पर त्रिपुरा में पहुंचाया जाएगा और जिसमें से 6,314 कनेक्शन अमरपुर में दिए गए हैं, ये भी हमको याद रखना चाहिए। मित्रों, मैं आपका रिकॉर्ड लेकर के आया हूं, मैं आपको बताने आया हूं, मैं अपना रिपोर्ट कार्ड लेके आया हूं। यहां अमरपुर विधानसभा में 6,314 हमारे जल जीवन मिशन में कनेक्शन दिए गए हैं, ये भी हमको याद रखना चाहिए। आयुष्मान भारत में 11 करोड़ परिवार को 5 लाख रुपए का हेल्थ कवर दिया गया है और मानिक शाह जी ने त्रिपुरा में 13 लाख आयुष्मान कार्ड बांटे हैं, यानी 13 लाख लोग परिवार इसका लाभ उठा सकेंगे, यह परिस्थिति आकर के खड़ी हुई है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, बताइए राशन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? राशन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? राशन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? 80 करोड़ की जनता को 5 किलो गेहूं या 5 किलो चावल, 1 किलो दाल, मोदी राइस, मोदी रीट, ये पहुंचाने का काम हुआ है कि नहीं हुआ है? आज भारत की अति गरीबी 1% से कम आ गई है, ये भारत खड़ा हुआ है। हमको इसको समझना पड़ेगा कि किस तरीके से विकास के काम चल रहे हैं। और अगर मैं बात करूं स्वच्छ भारत की, तो लगभग 4,50,000 इज्जत घर त्रिपुरा में बनाए गए हैं, 4,50,000। ये बदलता। और सबसे बड़ी बात 5 साल पहले यहां खून खराबा, यहां बम, यहां स्ट्राइक, यहां इंसर्जेंसी, बताइए थी कि नहीं थी? टेररिज्म था कि नहीं था? गोलियां चलती थी कि नहीं चलती थी? लॉ एंड ऑर्डर समाप्त था कि नहीं था? आपको जानकर खुशी होगी कि नेशनल लिबरेशन फ्रंट त्रिपुरा के साथ बाकायदा भारत सरकार के समझौते के माध्यम से एक एग्रीमेंट हुआ जिसमें 88 इंसर्जेंट्स ने, उनके कादर ने सरेंडर किया और 44 वेपन्स वो भी सरेंडर किए गए और आज त्रिपुरा शांतिमय त्रिपुरा हो गया, विकास युक्त त्रिपुरा हो गया, ये भी हमको याद रखना चाहिए।
अभी मुझे ब्रू रियान के साथी मिले थे, उन्होंने मुझे पटका पहनाया। ब्रू रियान का 37 साल से झगड़ा चल रहा, उनको बसाने का काम और लगभग 37,000 लोगों को फिर से बसाया गया और भारत सरकार ने अपनी ओर से 600 करोड़ रुपए खर्च करके उनके निर्वासन का काम किया गया, उनको बसाने का काम किया गया, ये भी हमको ध्यान रखना। मित्रों, हम अब त्रिपुरा के लिए शांति लेके आए हैं, हम त्रिपुरा के लिए नई ऊर्जा लेकर के आए हैं, हम त्रिपुरा के लिए टूरिज्म के माध्यम से, पर्यटन के माध्यम से विकास की नई आकांक्षाओं को लेके आए, हम 5G कनेक्टिविटी को लेके आए, हम कल्चर को आगे बढ़ाने के लिए आए हैं, हम यहाँ पर प्राकृतिक खेती हो इसको बढ़ाने के लिए आए हैं, हम खेल को बढ़ावा देने के लिए आए हैं और हम त्रिपुरा की ताकत का पूरा उपयोग हो सके इस संकल्प के साथ आगे बढ़ने के लिए आए हैं और इसमें आपका हमको साथ चाहिए। आज मुझे खुशी है कि अगरतला अखौरा रेल लिंक या व्यापार के नए ट्रेन को नई संभावनाओं को आगे बढ़ाता है और इसलिए इसके माध्यम से भी बहुत कुछ आगे बढ़ने वाला है, उसको भी हमको ध्यान में रखना चाहिए। मैं ये भी कहना चाहूंगा कि अभी प्रधानमंत्री जी आए थे और प्रधानमंत्री जी ने अभी लगभग 4,350 करोड़ का शिलान्यास किया है त्रिपुरा के नए विकास की संभावनाओं को रखा। उसी तरीके से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आकर के यहाँ महाराजा वीरेंद्र किशोर मानकीय म्यूजियम और कल्चरल सेंटर का भी शिलान्यास किया है। त्रिपुरा में नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी खुलने के लिए नरसिंहगढ़ में उसका भी शिलान्यास किया है और अगरतला में IIIT ये बने, इसका भी IIIT बने, इसकी भी शिलान्यास किया है। मैं ये सारी बातें आपको इसलिए बता रहा हूं कि जिन लोगों ने कभी भी त्रिपुरा की चिंता नहीं की उनको आज आपको मुंह तोड़ जवाब देने का मौका आया है और ये मौका आया है कि भारतीय जनता पार्टी को आप आशीर्वाद दें। और इसीलिए विकास के दृष्टि से त्रिपुरा की सरकार ने बहुत बड़ा काम किया, सोशल पेंशन बढ़ाई, हमारे 1,000 पेंशन से 2,000 कर दी, 33% रिजर्वेशन महिलाओं को दे दिया, विकास के नए आयाम लिखे गए, लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल किया गया और लगभग 1,20,000 हमारे वनवासी भाई जो वनों में रहते थे उनको पटा देकर उनकी जमीन का हक दिलाने का काम त्रिपुरा की सरकार ने किया, ये भी हमको याद रखना चाहिए। मैं आपका ज्यादा समय नहीं लेना चाहता हूँ, आप बहुत देर से आए हुए, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ सबसे पहली बात कि जो हमारे विरुद्ध में लड़ रहे हैं ये कौन लोग हैं, ये गठबंधन काहे का गठबंधन है, ये गठबंधन उनके अस्तित्व को बचाने का गठबंधन है। राइट और लेफ्ट ऑल टूगेदर, टू इन वन, राइट और लेफ्ट ऑल इन वन, टू इन वन, ये किस लिए है? अपने अस्तित्व को बचाने के लिए। और हम किस लिए लड़ रहे हैं? हम लड़ रहे हैं त्रिपुरा को दुनिया में, देश में आगे बढ़ाने के लिए लड़ रहे हैं। इस बात को हमको समझना है। हमारी लड़ाई त्रिपुरा के युवाओं को आकांक्षाओं को उड़ान देने की है, हमारी लड़ाई महिलाओं को सम्मान देने की है, हमारी लड़ाई विकसित त्रिपुरा को लाने की है, हमारी लड़ाई व्यापार को बढ़ाने की है, हमारी लड़ाई पर्यटन को बढ़ाने की है, हमारी लड़ाई देश का पर्यटन का लक्ष्य बने तो त्रिपुरा बने और उसका गंतव्य बने तो त्रिपुरा बने, इस बात की लड़ाई है और वो लड़ाई लड़ रहे हैं अपने अस्तित्व की। बताइए किसको आशीर्वाद मिलना चाहिए? आप बताइए, 5 साल पहले पॉलिटिकल मर्डर होते थे कि नहीं होते थे? होते थे कि नहीं होते थे? घरों में घुसकर ये लाल क्रांति करने वाले लोग घरों में घुसकर अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदियों की जीवन लीला समाप्त करते थे कि नहीं करते थे? पुलिस मूक दर्शक रहती थी कि नहीं रहती थी? पुलिस कुछ नहीं करती थी? आज हम ये गौरव के साथ कह सकते हैं कि हमारे भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता सुरक्षित है,
लेकिन हमारे विरोधी कार्यकर्ता भी, हमारे पार्टी के विरोधी कार्यकर्ताओं को भी प्रजातंत्र में आजादी है, उनकी रक्षा करना भी हमारा काम है और हमने करके दिया। यह है बदलता त्रिपुरा। आप बताइए कांग्रेस के जमाने में भ्रष्टाचार होता था कि नहीं? आप बताइए कम्युनिस्टों के जमाने में भ्रष्टाचार होता था कि नहीं? आप बताइए कांग्रेस के जमाने में अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदियों के साथ मारपीट और उनकी जीवन लीला समाप्त करने का काम होता था कि नहीं? आप बताइए कांग्रेस पार्टी के लोग भारतीय जनता पार्टी और अपने विरोधियों के ऊपर अटैक करते थे कि नहीं करते थे? आप बताइए कांग्रेस पार्टी करप्शन करती थी कि नहीं करती थी? आप बताइए कांग्रेस पार्टी कमीशन लेती थी कि नहीं लेती थी? आप बताइए कांग्रेस पार्टी हमारे राशन में से भी चोरी करती थी कि नहीं करती थी? आप बताइए कांग्रेस पार्टी के लोग कमीशन लेते थे कि नहीं लेते थे? आज ये दोनों मिल गए हैं, दोनों। किस लिए? इसलिए क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के विप्लव देव और मानिक शाह ने त्रिपुरा की जनता को त्रिपुरा का हक दिलाया है, ईमानदारी लाई है, बेईमानी समाप्त की है, ईमानदार सरकार स्थापित की है और गरीबों का हक मिला है। आप इस हक को बरकरार रखना चाहते हैं कि नहीं रखना चाहते हैं? आप इस हक को बरकरार रखना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं? आप वो लाल गुंडाशाही को बंद करना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं? आप भ्रष्टाचारियों को का काम समाप्त करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं? अगर आप चाहते हैं तो इस चुनाव में अपनी इस उंगली से कमल का बटन दबाना, इनको काम देना और उनको आराम देना, इनको काम में लगाना, उनको घर बैठाना, ये आपका काम होगा और आप इस काम को करेंगे, मुझे पूरा विश्वास है। करेंगे ना? करेंगे? करेंगे? इधर से आवाज आ जाए, करेंगे? बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद। আমরা অসংখ্য ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি কেন্দ্রীয় সভাপতি শ্রদ্ধা জেপি নাড্ডা জি মহোদয়।